अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम क्लास 10th के यूनिट 11 यानी कि साउंड के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने वाले हैं। वो न्यूमेरिकल्स जो टेक्स्ट बुक में मौजूद हैं। तो बहरहाल न्यूमेरिकल यहाँ पे लिखे होंगे, आपको टेक्स्ट बुक खोलने की जरूरत पेश नहीं आएगी। ठीक है जी, तो स्टार्ट करते हैं विद क्वेश्चन 1। कैलकुलेट द स्पीड ऑफ साउंड इन एयर। स्पीड ऑफ साउंड मालूम करनी है इन एयर एट 50 डिग्री सेल्सियस। 50 डिग्री सेल्सियस के ऊपर हमें पता करना है। गिवन दैट द स्पीड ऑफ साउंड एट 0 डिग्री सेल्सियस, और गिवन ये है कि जो स्पीड ऑफ साउंड है एट 0 डिग्री सेल्सियस इज 331 मीटर्स पर सेकेंड। ठीक है जी, तो डेटा में हमें स्पीड ऑफ साउंड मालूम करनी है एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। तो डेटा बनाएंगे, इसमें यही बात नोट करेंगे हम। यहाँ पर क्या करना है, हमें स्पीड ऑफ साउंड मालूम करनी है। स्पीड ऑफ साउंड और कितने पर करनी है, एट 50 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, इसको हम नाम देंगे VT का। VT का मतलब हो गया एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। जो स्पीड ऑफ साउंड है, V स्पीड को शो करता है या स्पीड ऑफ साउंड को शो करता है, और T शो कर रहा है कि किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे हमें मालूम करनी है स्पीड ऑफ साउंड। ठीक है जी, और वो टेम्परेचर कितना है जहां पे हमें मालूम करनी है, तो उसको अलग से ही मेंशन कर लेते हैं। ऊपर तो लिख ही दिया है, लेकिन टेम्परेचर अलग से मेंशन कर लेते हैं, जिसको लेट से हम शो करेंगे T से। ये है 50 डिग्री सेल्सियस। ओके जी, आगे लिखा हुआ है गिवन दैट स्पीड ऑफ साउंड एट 0 डिग्री सेल्सियस। जो स्पीड ऑफ साउंड है एट 0 डिग्री सेल्सियस वो गिवन है, और उसको हम सिंबल देते हैं V नॉट का। फॉर्मूले में भी जब हमने ड्राइव किया था तो हमने नाम दिया था V नॉट का, और यहाँ पे भी हम V नॉट का नाम देंगे। V के आगे 0 लगा देते हैं, और वो गिवन है 331 मीटर्स पर सेकेंड। हालांकि आपने देखा होगा MCQs में जब हमने इसको सॉल्व करा था तो हमने वैल्यू रखी थी इसकी 332। तो 332 331 ऑलमोस्ट इक्वल है। तो जो स्पीड ऑफ साउंड गिवन है उसी को हमें पुट करना पड़ेगा। तो न्यूमेरिकल सोल्यूशन का पहला जो स्टेप होता है डेटा बनाना, वो हमने मुकम्मल कर लिया। अब दूसरे स्टेप की तरफ चलते हैं, जहां हम ये चेक करते हैं कि क्या डेटा के अंदर जो यूनिट्स हैं सारे के सारे वो SI यूनिट्स में हैं, डिजायर्ड यूनिट्स में हैं, या कन्वर्ट करने की जरूरत है। तो देखिए मीटर्स पर सेकंड तो करेक्ट बात है। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि यहाँ पे टेम्परेचर सेल्सियस में है, और हम जानते हैं कि टेम्परेचर को हमें केल्विन में सॉल्व करना होता है, और सेल्सियस वाले टेम्परेचर को केल्विन में कन्वर्ट करने के लिए प्लस करते हैं 273। तो 50 डिग्री सेल्सियस में हम करेंगे 273 प्लस, ताकि ये आंसर जो है वो आ जाए हमारे पास केल्विन में। ठीक है जी, तो 273 प्लस 50 बराबर होता है 323 के। तो ये आ गया 323 केल्विन। अब जो आपका जो टेम्परेचर है केल्विन में आ गया है तो प्रॉब्लम नहीं है, अब हम सॉल्व कर सकते हैं। फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। अगर आपको मालूम करनी है स्पीड ऑफ साउंड एट पर्टिकुलर टेम्परेचर, तो उसका एक फॉर्मूला है, उसको हमें यूज करना है। VT, स्पीड ऑफ साउंड एट पर्टिकुलर टेम्परेचर, इज इक्वल टू V नॉट। V नॉट यानी कि स्पीड ऑफ साउंड एट 0 डिग्री सेल्सियस। ठीक है जी, अंडर रूट कितना टेम्परेचर है डिवाइडेड बाय 273। ये हमारे पास वैल्यू है पूरी। VT बराबर होता है V नॉट T, यानी कि टेम्परेचर कितना है, और डिवाइड बाय 273 करते हैं, तो आंसर आ जाता है डायरेक्टली स्पीड ऑफ साउंड का एट अ पर्टिकुलर टेम्परेचर। सो वी हैव टू फाइंड VT। ठीक है, इधर VT लिख दिया। V नॉट कितना गिवन है क्वेश्चन के अंदर, गिवन नहीं भी हो तो 332 पुट कर देते। बहरहाल उन्होंने 331 दिया, तो हम यहाँ पे 331 पुट कर देंगे। अंडर रूट T डिवाइड बाय 273 लिखा हुआ है, तो डिवाइड में तो 273 आ जाएगा। कैपिटल T यानी कि टेम्परेचर कितना है, टेम्परेचर है 323। ठीक है जी, तो सबसे पहले ये जो स्क्वायर रूट में लिखा हुआ है इसे सॉल्व करो। 323 को डिवाइड करना पड़ेगा 273 से, ये आंसर आ जाएगा 1 पॉइंट, ये बाहर वैसे ही लिखा हुआ है 331 इंटू अंडर रूट, सिर्फ दोनों को डिवाइड किया तो आंसर आ गया 1.183। ठीक है, डेसिमल के बाद 3 प्लेसेस लिख लो। नाउ अब जो वैल्यू आई है इसका हमें स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा। 1.183 का स्क्वायर रूट बराबर आएगा 331 इंटू, ये आ जाएगा हमारे पास 1.087। ठीक है, VT की वैल्यू निकाल रहे हैं। सो आखिरी स्टेप आ गया हमारे पास। 331 को मल्टीप्लाई कराएंगे 1.087 के साथ, आंसर आ जाएगा हमारे पास 359.7, और 7 के आगे भी 9 आ रहा है। सो वैसे तो ये आंसर करेक्ट है, बट इसको हम राउंड ऑफ कर सकते हैं। 359.7 ऑलमोस्ट बराबर है 360 के, और स्पीड ऑफ साउंड
मीटर्स पर सेकेंड में आएगी। इसका मतलब यह है कि स्पीड ऑफ साउंड जो कि 0 डिग्री सेल्सियस पे 331 होती है, वो 50 डिग्री सेल्सियस पे जाके बराबर हो जाती है 360 मीटर्स पर सेकेंड के। तो पेपर में क्या चेंज हो सकता है? सिर्फ जो टेम्परेचर वो देंगे वो चेंज हो सकता है, तो आपने बस उसको कन्वर्ट करना है। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, अ पर्सन हैज एन ऑडिबल रेंज फ्रॉम 20 हर्ट्ज टू 20 किलो हर्ट्ज। ये हम स्टडी कर चुके हैं कि जो ऑडिबल फ्रीक्वेंसी ऑफ साउंड है वो 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज तक होती है। और के यहाँ पे जो लिखा हुआ है पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं, किलो को जाहिर करता है और किलो का मतलब होता है 1000। तो गिवन ये है कि एक शख्स का जो ऑडिबल रेंज है वो 20 हर्ट्ज से लेके 20,000 हर्ट्ज होता है। व्हाट आर द डिस्टिंग्विशिंग वेवलेंथ्स? इन दोनों फ्रीक्वेंसीज की वेवलेंथ कितनी होगी ऑफ साउंड वेव्स इन एयर करस्पॉन्डिंग टू दीज टू फ्रीक्वेंसीज? वेवलेंथ कितनी होगी इन दोनों की, ये जो दोनों फ्रीक्वेंसीज गिवन है। और स्पीड ऑफ साउंड हमें लेना है 340 मीटर्स पर सेकेंड, जो कि रूम टेम्परेचर पर होता है, वो गिवन है यहाँ पर। तो डेटा बनाते हैं। डेटा के अंदर हमें दो फ्रीक्वेंसीज गिवन है, दोनों को नोट करना है। तो लोएस्ट फ्रीक्वेंसी कितनी है, कम से कम फ्रीक्वेंसी जो हम सुन सकते हैं, F1 से जाहिर कर देते हैं उसको, ये है 20 हर्ट्ज। ठीक है जी। और हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी हम कितनी सुन सकते हैं? हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी इसको शो कर देते हैं F2 से, ये हो जाएगा 20 किलो हर्ट्ज। और जैसे कि मैंने बताया किलो का मतलब होता है 1000, तो इसका मतलब F2 बराबर आ जाएगा किसके? F2 बराबर आ जाएगा 20,000 हर्ट्ज। पहली फ्रीक्वेंसी आ गई, दूसरी फ्रीक्वेंसी आ गई। हमें मालूम करनी है वेवलेंथ मालूम करनी है। तो वेवलेंथ फॉर F1, F1 की वेवलेंथ कितनी होगी? ऐसी डेटा में लिख देते हैं, वेवलेंथ फॉर F1 जिसको हम नाम देंगे लैम्डा 1 का। एक तो हमें ये मालूम करना है और फिर हमें मालूम करनी है वेवलेंथ फॉर F2। F2 की वेवलेंथ निकालनी है जिसको हम लैम्डा 2 का नाम देंगे। और एक चीज हमें गिवन है यहां पर, स्पीड ऑफ साउंड, तो उसको भी मेंशन कर लेते हैं। स्पीड ऑफ साउंड कितनी गिवन है, जिसको हम v से जाहिर करते हैं, 340 मीटर्स पर सेकेंड। ठीक है, स्पीड ऑफ साउंड हमें गिवन है 340 मीटर्स पर सेकेंड। ये हो गया डेटा हमारा मुकम्मल। अब बस दो वेवलेंथ पता करनी है, फ्रीक्वेंसीज गिवन है, तो फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का जो रिलेशन है बेसिकली हमें उसे अप्लाई करना पड़ेगा 2 मरतबा। तो जैसे कि हम फॉर्मूला जानते हैं, v बराबर होता है f लैम्डा के। ठीक है ना, या फिर अगर इसको रीअरेंज करते हैं तो रीअरेंज करके हमारे पास क्या फॉर्मूला बनता है, अगर मुझे वेवलेंथ कैलकुलेट करनी है तो लैम्डा बराबर आ जाएगा, f इधर मल्टीप्लाई में है, v के साथ लिखेंगे तो डिवाइड में आएगा, ये हो जाएगा v ओवर f। लैम्डा बराबर होता है v डिवाइड बाय f। अब हमारे पास जो सवाल है उसमें दो वैल्यूज हैं, दोनों को कैलकुलेट कर लेते हैं। पहला वाला किसके लिए आएगा? पहला वाला आएगा फॉर F1 लोएस्ट फ्रीक्वेंसी के लिए, और दूसरा वाला लिख देते हैं फॉर F2 यानी कि हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी के लिए। और अगर आपको रिलेशन याद नहीं है तो मैं आपको बताता चलूं कि फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ का रिलेशन इनवर्स है एट अ पर्टिकुलर स्पीड। ठीक है ना, कि अगर फ्रीक्वेंसी ज्यादा होती है तो वेवलेंथ कम होती है, और अगर फ्रीक्वेंसी कम होती है तो वेवलेंथ ज्यादा होती है। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ के लेक्चर में। तो ठीक है, अगर लैम्डा 1 की वैल्यू चाहिए तो v डिवाइडेड बाय क्या करना पड़ेगा? F1 करना पड़ेगा। ऊपर वाले के अंदर v तो सेम रहेगा, F1 आ जाएगा। और जब लैम्डा 2 निकालना होगा तो v डिवाइडेड बाय F2 आएगा। वैल्यूज पुट करनी है। स्पीड ऑफ साउंड गिवन है 340 डिवाइड बाय F1। F1 की वैल्यू है हमारे पास 20 हर्ट्ज, और इधर कैलकुलेट करेंगे तो ये हो जाएगा 340 डिवाइड बाय 20,000 हर्ट्ज। तो बस हमारे पास दो आंसर्स आएंगे। एक आंसर आ जाएगा यहाँ पर 340 डिवाइड बाय 20, जीरो से जीरो कैंसिल, ये आ जाएगा हमारे पास 17 मीटर्स, लैम्डा 1 का आंसर। पहली जो वेवलेंथ है वो 17 मीटर की होगी, कम से कम फ्रीक्वेंसी की जो वेवलेंथ है वो ज्यादा आएगी और वो होगी 17 मीटर। जबकि यहाँ पर अगर हम कैलकुलेट करते हैं 340 को डिवाइड करते हैं 20,000 से, तो हमारे पास आंसर आता है लैम्डा 2 का 0.017 मीटर्स। ठीक है, दो आंसर्स चाहिए थे, दोनों आंसर्स आ गए। एक आंसर आ गया हमारे पास 17 मीटर का, और दूसरा आ गया ज्यादा वाली फ्रीक्वेंसी का, कम आंसर आना था 0.017 मीटर आया है। और अगर समझाने के लिए मैं इसको कन्वर्ट कर देता हूं मिलीमीटर में,
तो 0.017 मिलीमीटर में करने के लिए मल्टीप्लाई बाय 1000 करा दूंगा, तो ये आ जाएगा 17 मिलीमीटर। ठीक है, तो एक बात समझाने के लिए बता रहा हूं कि जब फ्रीक्वेंसी लोएस्ट है, जो हम सबसे कम फ्रीक्वेंसी सुनते हैं, उसकी वेवलेंथ 17 मीटर होती है, यानी कि बहुत ज्यादा होती है। और सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी जो कोई इंसानी कान सेंस कर सकता है वो 17 मिलीमीटर वाली होती है। वेवलेंथ 17 मिलीमीटर होती है और फ्रीक्वेंसी उसकी 20,000 हर्ट्ज होती है। ठीक है जी, मिलीमीटर में कन्वर्ट नहीं करना, आपको बस समझाने के लिए मैंने कन्वर्ट किया था। क्वेश्चन नंबर 3 पर आ जाते हैं। A ship uses ultrasonic pulses to measure the depth of submarine beneath the ship. A sound pulsing is transmitted into the sea and the echo from the seabed is received after 40 milliseconds. अच्छा जी, मैं बताता हूँ। देखिए, ये हमने अल्ट्रासोनिक से भी स्टडी करा था सोनार में, कि क्या होता है कि जो शिप होती है वो अल्ट्रासोनिक साउंड को इस्तेमाल करती है डेप्थ को मेजर करने के लिए या किसी भी और सबमरीन या शिप की पोजीशन को सेंस करने के लिए। तो वैसे ही एक सवाल गिवन है, कह रहे हैं कि साउंड पल्स जो है वो ट्रांसमिट हो रही है सी में और फिर टकरा कर वापस आ रही है 40 मिली सेकेंड्स के अंदर। ठीक है, टाइम इतना लग रहा है साउंड को आने और जाने में। स्पीड ऑफ साउंड जो है सी वाटर की वो 1480 मीटर पर सेकेंड है। तो कैलकुलेट करिए डीपनेस ऑफ द सबमरीन। डीपनेस जो है ना, समझ लो डेप्थ को कहते हैं, गहराई को, कि गहराई कितनी होगी सबमरीन की, उसे हमें फाइंड करना है। ठीक है, तो कुछ ऐसा मामला है, देखो ये आ गया हमारे पास सी वाला हिस्सा और इधर कहीं पर जो है ना हमारी शिप मौजूद है, शिप ऊपर कहीं पे मौजूद है, ये आ गई हमारे पास कोई भी एक शिप। ठीक है, और ये क्या कर रही है, इसी के नीचे कहीं पे सबमरीन मौजूद है। लेट से ये सबमरीन है। ठीक है, यहां पर आ गई सबमरीन। अब हो ये रहा है कि यहां से साउंड जा रहा है, सबमरीन से टकरा कर फिर वापस आ रहा है। ठीक है, सबमरीन से टकरा कर दोबारा यहां पर वापस आया, और इस दौरान जो टाइम लगा वो टाइम है 40 मिली सेकेंड, यानी कि साउंड के जाने और आने में, अल्ट्रासाउंड के जाने और आने में 40 मिली सेकेंड लगे। स्पीड ये है, तो बताइए डेप्थनेस, डीपनेस कह रहे हैं या डेप्थ कह दो, एक ही बात है, वो कितनी होगी। डेटा बनाते हैं। सबसे पहली बात, टाइम कितना लगा, 40 मिली सेकेंड। मिली मीन्स 1000 होता है, एक जो सेकेंड है उसके अंदर जो है वो 1000 मिली सेकेंड होते हैं। तो 1000 को कन्वर्ट करना पड़ेगा। हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे 1000 से, ये हो जाएगा हमारे पास 0.04 सेकेंड। ठीक है ना, इतना वक्त लगा है साउंड को जो है वो जाकर सबमरीन से टकरा के वापस आने में। और स्पीड कितनी है, स्पीड ऑफ साउंड, जो अल्ट्रासोनिक साउंड है उसकी स्पीड है, स्पीड को हम v से जाहिर करते हैं, वो है 1480 मीटर्स पर सेकेंड। और हमें डेप्थ मालूम करनी है, डेप्थ ऑफ सबमरीन, डेप्थ ऑफ सबमरीन ये हमें फाइंड करनी है। लेट से उसको डी से जाहिर कर देते हैं, डेप्थ है तो हम उसको डी से शो कर देंगे। बहुत ही आसान सी बात है, एको वाले टॉपिक के अंदर ऑलरेडी हम इस किस्म की कैलकुलेशन कर चुके हैं। सोल्यूशन करते हैं, आपको याद आ जाएगा। तो स्पीड टाइम डिस्टेंस, स्पीड टाइम डिस्टेंस हमारे पास एक ही फॉर्मूला है, उसको हम यूज करते हैं। S बराबर होता है V इंटू टी के। बेसिकली ये स्पीड का फॉर्मूला है, जिसमें S अपॉन टी होता है, तो रीअरेंज करके S बराबर है V इंटू टी के बन जाता है। ठीक है जी, अगर मैं वैल्यूज पुट करता हूं तो मुझे पता लग जाएगा कि जो साउंड है उसने कितना फासला तय करा। तो S बराबर आ जाएगा, स्पीड है 1480 इनटू टाइम लगा 0.04 सेकेंड्स। ठीक है, तो हमें पता लग जाएगा साउंड ने कितना फासला तय किया, कितना डिस्टेंस कवर करा। सो ये वैल्यू बनेगी हमारे पास 59.2 मीटर्स, यानी कि साउंड ने जो फासला तय करा है जाने और आने में वो 59.2 मीटर्स का है। पर क्या हमसे ये पूछा गया था कि साउंड ने कितना फासला तय करा? नहीं, हमसे नहीं पूछा गया था, हमसे पूछा गया था डेप्थ कितनी होगी। तो मेन बात ये है, देन जो डेप्थ है सी की, सबमरीन की, डेप्थ ऑफ सबमरीन वो कितनी होगी। डेप्थ ऑफ सबमरीन इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर इस डिस्टेंस को हम डिवाइड बाय 2 कर दें तो हमें डेप्थ मिल जाएगी। एक्चुअली हो क्या रहा है, साउंड गया और फिर वापस आया,
तो डबल, एक ही फासला उसने दो बार कवर कर दिया ना, पहले नीचे गया फिर नीचे से ऊपर आया। तो अगर ये जो टोटल फासला तय करा है साउंड ने, अगर मैं इसको आधा कर दूंगा तो मुझे पता लग जाएगा कि कितना गैप है यहां से लेकर यहां तक का, क्योंकि ये तो दो बार हो रहा है ना, पहले नीचे जाना फिर ऊपर आना। दैट्स व्हाई हम उसको आधा करते हैं। सो क्या वैल्यू बनेगी, ये हो जाएगा 59.2 और इसको हम कर देंगे डिवाइड बाय 2। सो 59.2 डिवाइडेड बाय 2 बराबर आता है 29.6 के। 29.6 जो कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 30 मीटर्स के बराबर है। अगर आप चाहो तो आप इसको कन्वर्ट भी कर सकते हो, वैसे तो सही है 29.6, लेकिन अगर आप चाहो तो आप इसको अप्रोक्सीमेटली किसके बराबर कर सकते हो, 30 मीटर्स के। यानी कि जो डीपनेस थी या जो डेप्थ थी सबमरीन की, वो तकरीबन तकरीबन 30 मीटर के बराबर होगी। ठीक है जी, चलें अगले सवाल पे। आखिरी सवाल है क्वेश्चन नंबर 4, और समझ लो कि क्वेश्चन नंबर 2 और 3 को कंबाइन किया हुआ है, दोनों काम करने जो क्वेश्चन 2 और 3 में हम कर चुके हैं। एट नाइट, रात के वक्त, बैट एमिट पल्सेस ऑफ साउंड टू डिटेक्ट देयर प्रे। रात के वक्त जो चमगादड़ होता है वो क्या करता है कि वो साउंड को यूज करता है, साउंड पल्सेस को यूज करता है अपने प्रे को डिटेक्ट करने के लिए। स्पीड ऑफ साउंड इन एयर 340 मीटर्स पर सेकेंड होती है। अब पहला सवाल ये है कि अगर बैट एमिट करता है पल्स ऑफ साउंड ऑफ वेवलेंथ, इतनी वेवलेंथ एमिट करता है, तो बताइए कि इस वेवलेंथ की फ्रीक्वेंसी कितनी होगी। तो न्यूमेरिकल 2 में यही करा था हम लोगों ने, फ्रीक्वेंसी से वेवलेंथ निकाली थी, यहाँ पे वेवलेंथ से फ्रीक्वेंसी निकालनी है। अच्छा जी, द पल्स ऑफ साउंड हिट्स इट्स प्रे एंड रिफ्लेक्टेड इन द बैट। फिर ठीक है, टकरा के साउंड वापस आता है बैट पर, तो जो बैट है वो रिसीव करता है 0.10 सेकेंड के बाद। तो पहले आपको कैलकुलेट करना है डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय द पल्स ऑफ साउंड ड्यूरिंग दिस टाइम, कितना फासला तय करा साउंड पल्स ने इस पूरे वक्फे में। और फिर दूसरी बात ये कि कैलकुलेट द डिस्टेंस ऑफ प्रे फ्रॉम द बैट, कितना डिस्टेंस होगा जो बैट है चमगादड़ है उससे उसके प्रे का। प्रे का मतलब समझते हो, शिकार। तो मिसाल के तौर पे इधर कहीं पर बैट है, ठीक है ना, ये आ गया बैट जो कि साउंड को एमिट कर रहा है, और यहां पर उसका कोई भी शिकार है जिसको हम कह सकते हैं कि ये उसका प्रे है। क्या होगा, साउंड यहां से जाएगा, अल्ट्रासाउंड प्रे से टकराएगा, और टकराने के बाद क्या होगा, टकराने के बाद वापस आएगा। तो हमें दो बार कैलकुलेशन करनी है, एक तो हमें कैलकुलेट करना है कितना साउंड को जाने और आने में डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा, और दूसरा दोनों के दरमियान का कितना डिस्टेंस होगा। और जैसा कि अभी सबमरीन वाले में हमने डिस्टेंस को डी का नाम दिया था, यहाँ पे भी डी ही कर देंगे कि कितना फासला है प्रे और बैट का। डेटा बनाते हैं, क्वेश्चन 2 और 3 का कॉम्बिनेशन है, समझ लो ये। तो सबसे पहले क्या चीज गिवन है, स्पीड ऑफ साउंड इन एयर। एयर में स्पीड ऑफ साउंड को वी से जाहिर करेंगे, ये आ गई 340 मीटर्स पर सेकेंड। फिर बैट एमिट कर रहा है पल्स ऑफ द साउंड ऑफ वेवलेंथ, वेवलेंथ गिवन है साउंड की, साउंड की वेवलेंथ जिसको हम लैम्डा से शो करते हैं 0.0080 मीटर्स। अब पहले पार्ट में इसकी फ्रीक्वेंसी पता करनी है, यही जो वेवलेंथ है इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, तो उसको हम एफ से जाहिर कर देंगे। सेकेंड पार्ट में कह रहे हैं कि टोटल डिस्टेंस कितना कवर करेगा साउंड। ठीक है, तो हम कर देंगे डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय साउंड, या वो जो पल्स एमिट हुई है इसको क्या नाम दे देते हैं, इसको नाम दे देते हैं एस का। ठीक है, और तीसरे पार्ट के अंदर हमें यह बताना है कि कितना फासला है बैट का प्रे से। तो डिस्टेंस बिटवीन चमगादड़ एंड उसका जो शिकार है यानी कि प्रे, इसको डी से जाहिर करेंगे, जैसे कि तस्वीर में भी हमने डी से जाहिर किया है। तो ठीक है, पहला काम कर लेते हैं, जैसा कि हम लोगों ने किस में किया था, न्यूमेरिकल नंबर 2 में किया था। हमें मालूम है v बराबर होता है एफ लैम्डा के, तो अगर f की वैल्यू चाहिए तो f को अलग करेंगे, वो आ जाएगा v ओवर लैम्डा के बराबर। स्पीड ऑफ साउंड है 340 और वेवलेंथ गिवन है 0.0080। तो 340 को डिवाइड कराएंगे 0.008 से, तो क्या बनेगा, ये बन जाएगा 42,500। ठीक है, ये आ गया हमारे पास हर्ट्स में, फ्रीक्वेंसी आ गया। और याद रखो ये अल्ट्रासोनिक साउंड है, तो 20 हर्ट्स से तो आंसर ज्यादा ही आना चाहिए था,
और आ भी रहा है, इसका मतलब अभी तक तो बात बिल्कुल सही चल रही है, 42,500 फ्रीक्वेंसी आ गई है। अब कैलकुलेट करना है कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया सेकेंड पार्ट में, तो फिर वही बात है, डिस्टेंस बराबर होता है v इंटू टी के, कितना वक्त लगा और कितनी स्पीड थी। स्पीड गिवन थी 340 और टाइम कितना लगा था, टाइम लगा था, अच्छा टाइम मेंशन करना ही भूल गया, टाइम हमने डेटा में मेंशन नहीं करा, यहाँ पे कर देते हैं। टाइम कितना गिवन है, टाइम है t इज इक्वल टू 0.10 सेकेंड्स, ये लिखा हुआ ना इधर, तो हमने इधर नोट कर लिया डेटा के अंदर। तो 0.10 इंटू 0.10, तो 340 को इस वैल्यू से डिवाइड मल्टीप्लाई कराएंगे 0.10 से, ये आ जाएगा 34 मीटर्स। यानी कि जो पल्स था उसने कितना फासला तय करा आने जाने में, जाने और आने में मिलाकर कितना फासला तय कर लिया उसने, 34 मीटर्स का। बट फिर वही बात है, हमें तो फासला चाहिए तीसरे पार्ट में कि उस चमगादड़ बैट से प्रे तक का कितना फासला है, तो जाहिर सी बात है साउंड का जाना और आना डबल हो गया, और हमें जो डिस्टेंस चाहिए जिसको हमने डी से शो करा था वो तब आ सकता है जब हम टोटल फासले का आधा कर लें, क्योंकि साउंड तो गया और आया है। तो सीधा सा काम है, 34 को डिवाइड कराएंगे 2 से, so 34 डिवाइड बाय 2 इज इक्वल टू 17 मीटर्स। इसका मतलब उस चमगादड़ से जो उसके शिकार तक का फासला था वो 17 मीटर्स था। ठीक है जी, सो ये हो गए हमारे चारों न्यूमेरिकल यूनिट 11 के। आई होप समझ में आ गए होंगे, परेशानी हो तो लिखो कमेंट सेक्शन में। अल्लाह हाफिज।